हेलो दोस्तों, डेली हेल्थ टिप्स में आपका स्वागत करती हूँ। अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल है तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं बरसात में होने वाली सर्दी, जुकाम, बुखार, कफ और साथ ही खांसी से छुटकारा पाने के लिए कुछ आसान से होम रेमेडीज के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, बदलते मौसम यानी कि बरसात या फिर कोई भी सीजन में सर्दी और साथ ही जुकाम किसी को भी हो सकता है। सर्दी जुकाम वैसे तो साधारण सी समस्या यानी कि फ्रेंड्स कॉमन सी प्रॉब्लम है। ऐसे में हम इसे गंभीरता से नहीं लेते हैं, लेकिन कई बार होता ये है कि इसके गंभीर परिणाम भी होते हैं। जी हाँ, क्योंकि फ्रेंड्स मौसम में हो रहे बदलाव का हमारे बॉडी पर बहुत इफेक्ट होता है। अगर हमने खुद को सर्दी से लड़ने के लिए पहले से ही रेडी रखा हो तो इसका असर हम पर नहीं होता है। बट अगर फ्रेंड्स थोड़ी सी भी लापरवाही हमने कर दी तो सर्दी जुकाम यानी कि कोल्ड एंड कॉफ का होना लाजमी है। वैसे सर्दी जुकाम की समस्या हवा में फैले कई सारे वायरस और साथ ही बैक्टीरिया के संक्रमण की वजह से होती हैं। जब हमारे शरीर की प्रतिरोधक क्षमता यानी कि इम्यूनिटी पावर कम होने लगती है तब सर्दी जुकाम जैसी प्रॉब्लम्स होती हैं। इसके अलावा धूल, धुआं, प्रदूषण, एलर्जी, ठंड से गर्म या फिर गर्म से एकदम से ठंड में जाना, धूप से आने के बाद ठंडी चीज़ें खा लेना या फिर ज़्यादा देर बरसात में भीगना आदि इसके मेन कॉजेस होते हैं। वैसे फ्रेंड्स सर्दी जुकाम के लक्षण हैं गले में खराश, सिर दर्द का होना, सांस लेने में प्रॉब्लम होना, हल्का सा बुखार आना, आंखों में जलन होना, आपकी नाक का बंद हो जाना और साथ ही नाक का लगातार बहना, और सबसे लास्ट में फ्रेंड्स इसका लक्षण है शरीर में दर्द यानी कि बॉडी पेन। जी हाँ फ्रेंड्स, इसके लिए कुछ आसान से घरेलू उपाय ट्राई करने से बहुत फायदा मिलेगा। तो आइए जानते हैं सर्दी जुकाम के लिए आसान से होम रेमेडीज के बारे में। दोस्तों, सब्सक्राइब करें डेली हेल्थ टिप्स को, ये बिल्कुल फ्री है, और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आप देख सके हमारा वीडियो सबसे पहले। सबसे पहला है फ्रेंड्स, सर्दी जुकाम होने पर थोड़ी सी मात्रा में दालचीनी और साथ ही जायफल को बराबर मात्रा में पीसकर इसे सुबह शाम शहद के साथ चाटने से सर्दी जुकाम को ठीक करने में बहुत ही ज्यादा हेल्प करता है। इसीलिए फ्रेंड्स आप दालचीनी, जायफल और साथ ही शहद का सेवन जरूर कीजिएगा। अगर आपकी सर्दी जुकाम की वजह से नाक बंद हो गई है तो ऐसे में दालचीनी, काली मिर्च, इलायची और साथ ही जीरे के बीजों को बराबर मात्रा में लेकर एक सूती कपड़े में बांध लीजिए और फ्रेंड्स आप इन्हें लगातार सूंघें, जिससे कि आपको छींकें आएंगी और साथ ही धीरे धीरे बदनाक बहुत ही आसानी से खुल जाएगी। फ्रेंड्स नेक्स्ट वाले उपाय में आप सर्दी जुकाम के लिए जायफल का सेवन कीजिए। जी हाँ, इस उपाय को करने के लिए आप जायफल को पीस लीजिए और इसकी एक चुटकी को लेकर दूध में मिलाकर इसे पी जाएं। फ्रेंड्स इस तरह से लगातार जब आप इसे 3 दिन तक पिएंगे तो आपका सर्दी जुकाम ठीक हो जाएगा। रात में सोते समय हल्के गुनगुने दूध में 1 चम्मच हल्दी यानी कि टर्मेरिक को मिलाकर पीजिए। इससे सर्दी जुकाम में तेजी से फायदा होगा। नेक्स्ट वाली रेमेडी में फ्रेंड्स आप सौंठ यानी कि सूखी अदरक, छोटी पीपर तथा काली मिर्च यानी कि ब्लैक पेपर को अच्छे से पीसकर इसका फाइन पाउडर तैयार कर लीजिए और इसे शहद में मिलाकर छांटें। फ्रेंड्स इससे आपको सर्दी जुकाम में रिलीफ मिलेगा। दोस्तों 1 चम्मच प्याज के रस यानी कि ऑनियन जूस में आधी मात्रा में शहद को मिलाकर चाटने से भी सर्दी जुकाम में फायदा होता है। दोस्तों लहसुन यानी कि गार्लिक सर्दी जुकाम से लड़ने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। लहसुन में एलिसिन नामक एक रसायन होता है जो कि एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल और साथ ही एंटी फंगल होता है। जी हाँ, इसके लिए फ्रेंड्स आप लहसुन की 5 कलियों को घी में भूनकर यानी कि फ्रेंड्स आप इसे घी में रोस्ट करके खा लीजिए। ऐसा 1 से 2 बार करने से फ्रेंड्स सर्दी जुकाम में आपको आराम मिल जाता है और फ्रेंड्स सर्दी जुकाम के संक्रमण को लहसुन तेजी से दूर करता है, इसीलिए आप लहसुन का सेवन ज़रूर कीजिए। नेक्स्ट वाले उपाय में फ्रेंड्स आप गाय का घी और साथ ही दूध का कीजिए सेवन। जी हाँ, यदि सर्दी जुकाम के साथ ही आपके गले में खराश है, गले में इन्फेक्शन है और साथ ही फ्रेंड्स गला बैठ गया है और साथ ही पानी पीने में तकलीफ है, लार को स्वैलो करने में तकलीफ हो रही है, आपकी जीभ यानी कि टंग सूख रही है और साथ ही आपकी आवाज़ भारी हो गई है, तो इन सब के लिए देसी गाय का 1 गिलास दूध, 1 चम्मच देसी गाय का घी और साथ ही 1/4 चम्मच हल्दी यानी कि टर्मेरिक को मिलाकर 5 मिनट तक उबाल लीजिए। अब इसे रोज़ाना शाम को चाय की तरह पी लीजिए। आपके सभी प्रॉब्लम्स में आपको तुरंत ही आराम मिल जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट वाले उपाय में आप लहसुन का काढ़ा पीजिए। जी हाँ, लहसुन एंटीवायरल होता है। 5 से 6 कली लहसुन को लेकर
उसे 1 कप पानी में उबाल लीजिए, यानी कि बॉईल कर लीजिए। और बचे हुए पानी को दिन में 2 बार सेवन करने से सर्दी, खांसी और साथ ही जुकाम सहित वायरल बुखार में भी आपको राहत मिलती है। जी हाँ फ्रेंड्स, ये उपाय बहुत ही ज्यादा कारगर है और बहुत से लोगों द्वारा ये सर्दी जुकाम की दवा के रूप में यूज किया जाता है। इसीलिए फ्रेंड्स, आप भी लहसुन का काढ़ा बनाकर जरूर पीजिए। सर्दी जुकाम होने पर 10 ग्राम गेहूं की भूसी, 5 लौंग, थोड़ा सा नमक यानी कि सॉल्ट को लीजिए और सभी को पानी में मिलाकर इसे उबालकर फ्रेंड्स आप काढ़ा बनाइए। और 1 कप काढ़ा पीने से फ्रेंड्स आपकी हेल्थ ठीक हो जाएगी। दोस्तों, तुलसी और साथ ही अदरक का सेवन कोल्ड एंड कॉफ यानी कि सर्दी जुकाम के लिए बहुत ही ज्यादा रामबान होता है। इसके सेवन से इसमें तुरंत ही राहत मिलती है। इसके लिए कप गर्म पानी में तुलसी की 5 से 7 पत्तियों को लीजिए और उसमें अदरक यानी कि जिंजर के 1 से 2 टुकड़े डाल दीजिए और फ्रेंड्स आप उसे कुछ देर तक उबलने दीजिए, यानी कि उसका काढ़ा बना लीजिए। और जब पानी बिल्कुल आधा रह जाए तो आप इसे धीरे धीरे पीजिए। फ्रेंड्स, ये रेमेडी बड़ों के साथ साथ बच्चों को भी सर्दी जुकाम में राहत दिलाने में बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव होती हैं। इसीलिए फ्रेंड्स, आप इस उपाय को अपने बच्चों को भी पिला सकते हैं। दोस्तों, जुकाम से राहत पाने के लिए कलौंजी भी काफी ज्यादा बेनिफिशियल होती हैं। इसके लिए कलौंजी के बीजों को तवे पर सेंक लें और इसे कपड़े में लपेटकर सूंघिए। इससे आपको सर्दी जुकाम से छुटकारा मिल जाएगा। तो दोस्तों, ये थे बरसात में होने वाली सर्दी जुकाम, कफ, खांसी और साथ ही फ्रेंड्स बुखार से छुटकारा पाने के लिए कुछ आसान से होम रेमेडीज, जिसकी हेल्प से आप अपने आप को बना सकते हैं हेल्दी। फ्रेंड्स, आप इन उपायों को बरसात के अलावा किसी भी मौसम में ट्राई कर सकते हैं। इससे आपकी सर्दी जुकाम ठीक हो जाएगी। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक और न्यू हेल्थ अपडेट के साथ। तब तक के लिए यू टेक गुड केयर ऑफ योरसेल्फ। बाय।